हेलो दोस्तों, राम राम सबको। और भाई आज मतलब अपना जो डीपीएम प्लांट मतलब जहाँ पे बिठाएंगे ना, वो सबको मतलब प्लांट का सामान आया है, प्लांट भी आया है, तो वो सब अनलोडिंग होगा आज। और भाई अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि अभी मेरा ड्यूटी फ़िलहाल जो है अभी ऑफ है, क्योंकि अभी कंक्रीट का काम चालू है ना, तो इसलिए जब कंक्रीट होता है तब मेरा मशीन चलता है, नहीं तो अभी फ़िलहाल के लिए बंद ही रहता है। और मेरा मशीन उतना मतलब चलने लायक, साइड में चलने लायक हालत में नहीं है। और मशीन का बना और दूसरा दिन बात करेंगे और दूसरा वीडियो बनाएंगे उसके लिए, जब उसका पार्ट्स आएगा तब जब लगाएंगे उसमें तब जाकर आप लोगों से बात करेंगे, ठीक है। और अभी भाई आप लोग सोचते हो कि भाई मैं ये टोपी की क्यों लगा कर रखा हूँ भाई, इतना मतलब टाइम हो गया। अब जो 11:50 हो रहा है यह टाइम, ठीक है। फिर मुझे इतना ठंडी लग रहा है ना, क्योंकि मुझे बुखार हुआ था, अभी बुखार है, कमा नहीं है, तो इसलिए भाई ठंडी लगता है, इसलिए ठंडी ना लगा इस वजह से मतलब मैं टोपी पहन कर रखा हूँ, क्योंकि सर पे ज़्यादा हवा लगता है ना भाई, पूरा सर में दर्द करता है ठंडी की वजह से, ठीक है। तो दोस्तों पीछे में गाड़ी लगा हुआ है, आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, ठीक है। और भाई वीडियो पूरा एंजॉय करो, देखो और पूरा देखा करो मेरा वीडियो, और जितना हो सकता है ना भाई आप लोगों से ज़्यादा मुझे प्यार दिखाओ, ठीक है। इतना सपोर्ट करो कि भाई मैं कुछ बन पाऊँ, मैं कुछ कर पाऊँ, ठीक है। तो दोस्तों मज़ा करो यार, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो दोस्तों ये एक ट्रेलर है और एक ट्रेलर नीचे में है शायद, मुझे पता नहीं कितना ट्रेलर आया। ये तो एक ट्रेलर है, इसमें इसका जो टैंक है ना भाई, ये टैंक लगा हुआ है इसमें, देखो ये टैंक लेकर आया है, जो विटामिन का जो टैंक होता है ना, यही टैंक है ये। और आगे में भी दिखाता हूँ, वो देखो, और एक ट्रेलर है आगे में है अपना। इधर तो भाई मशीन आया, हाइड्रा आया, यही सब तो मतलब इसको उतारेंगे। और देखो भाई प्लांट का जो नीचे का स्ट्रक्चर होता है ना भाई, वो सब बनकर रेडी हो गया, बस सूखेगा, उसके बाद भाई सब कुछ मतलब लगेगा, ठीक है। चलो दोस्तों आप लोगों को दिखाते हैं सब कुछ माल कैसे अनलोड रहा कैसे नहीं, तो दोस्तों देखते रहो, ठीक है।
तो दोस्तों जितना सामान था ना अपना जो प्लांट का DPM प्लांट का, ये तो हो गया भाई अपना विटामिन टैंक हो गया ये वाला, ठीक है। और ये सब मतलब इसमें मतलब ये हॉपर बनेगा शायद, हॉपर इसमें मतलब इसमें लगाना होगा शायद, लगाएगा इसमें हॉपर होगा शायद, हमको तो भाई पता नहीं यार प्लांट के बारे में। तो ये सब मतलब अभी बन रहा है जिसमें प्लांट बैठेगा ये सब में। ये देखो अभी बन रहा है, स्ट्रक्चर लगा हुआ है, कुछ बन रहा है, उधर ही बना है। तो ये आ जाए मतलब ये विटामिन टैंक और ये कैबिन वो वाला टैंक, ये टैंक, ठीक है। इतना है यार, ये तो बस प्लांट का शुरुआत है भाई। ये थोड़ा बहुत सामान आया अभी, ठीक है। अभी और आधा से ज़्यादा सामान ना आना बाकी है। तो दोस्तों आज देखा भाई कैसे मतलब आप लोग मतलब प्लांट को अनलोड किया गाड़ी से। और वीडियो अच्छा लगा तो भाई पूरा देखा करो मेरा वीडियो, और अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर कर देना, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।